अरे यार, आज बाहर तो बहुत ज्यादा गर्मी पड़ रही है, इसलिए मेरी गर्लफ्रेंड भी कहीं नहीं दिखाई दे रही है। मैं भी घर में चलता हूँ फटाक से, क्योंकि बाहर रहूंगा तो इतनी गर्मी है कि मैं और काला हो जाऊंगा। अरे यार, मालिक की टोपी तो यहीं रह गई है। मालिक धूप में खेतों में काम कर रहे हैं। अबे मोहन, क्या दिन भर फोन चलाता रहता है? ये ले टोपी और मालिक को अपनी बाइक से पहुंचा कर चला। जाओ जाओ, मैं नहीं जाने वाला। तू ही घर में एक नालायक पैदा हो गया है जो कोई काम नहीं करता है, दिन भर मोबाइल चलाता है और खाना खाता है। चलो मैं ही चल जाता हूँ। और बाहर वाकई में बहुत ज्यादा गर्मी पड़ रही है और मालिक है कि खेतों में बाहर निकलने का नाम नहीं ले रहे हैं। ये लो मालिक, आपकी टोपी मैं लेकर आ गया। वाह शेर, बहुत बहादुर, मुझे बहुत धूप लग रहा है।